दोस्तों नमस्कार, मोहन मिश्रा मशीनरी चैनल में आप सभी हार्दिक अभिनंदन है। यह मशीन सूरत जाने के लिए तैयार है और जाने के पहले टेस्ट हो रही है। दोस्तों आप देखेंगे इसमें जो 616 का टायर है, 8 नंबर हब है, 5 नंबर सीरीज, डबल लॉक लगा हुआ है, हेवी ड्यूटी लॉक लगा हुआ है। तो ये मशीन पहले भी जा चुकी है भाई साहब के पास और ये दूसरी मशीन जा रही है। आप लोगों से अनुरोध है, यदि आप लोग अपना स्टैंड का काम चालू करना चाहते हैं, हमारा दिया हुआ नंबर 952222 में कॉल करके मशीनों की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और मशीन लेकर अपना स्वयं का रोजगार चालू कर सकते हैं। धन्यवाद।